एकदम पकड़ा पॉइंट जो फ्रेंड। हाँ ये चेक लाइट आ रही है ना, इसकी वजह से, इसकी वजह से तो ये लाइट देखिए ना, लाइक अनसर्ट मिला है मुझे, लाइक अनसर्ट मिला है इस वीडियो से, तो काम मिल रहा सही है। गाड़ी बंद करो। आज बंद तो करनी पड़ेगी, एक मिनट जाओ, एक मिनट। हाँ फॉल्ट दे रही है सेम फिट सेंसर को, एयर फिल्टर वाला जो है। अच्छा दूसरा फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर को। फ्यूल प्रेशर, कूलेंट पंप अच्छा इंजन के नीचे की तरफ से आ गया, अच्छा ये और उसका भी आ गया। ये 3 फॉल्ट इसके अब आ रहे हैं। स्टार्टिंग नंबर क्यों हो रहा है? प्रेशर किसी वजह से आ रहा है। ये वाली मोटर्स की शॉर्ट है, ठीक है फ्रेंड। ये सॉकेट लगने से धुआं उठ गया है इसका। नहीं ये सॉकेट भी चल गया इसका। हाँ इसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है, पिकअप तोड़ रही है गाड़ी। ठीक है फ्रेंड, ये कुछ भी दूसरी मिलेगी।